हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल गाइस मैं एक बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आया हूँ गाइस। जैसे ये होंडा एसपी का जो चेन है काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ आ रहा, बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा है इस पर, खट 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 खट। इसको कैसे घर पे प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो, आप लोगों को ईजी एक बेस्ट ट्रिक देने वाला हूँ। सबसे पहले तो गाइस मैं दिखा देता हूँ मेरा चेन पॉकेट कितना किलोमीटर चला हुआ है। तो गाइस चेन पॉकेट चेक करो कितना चल चुका है मेरा, 42,417 किलोमीटर चल चुका है गाइज मेरा चेन पॉकेट। गाइज ये ट्रिक का बाद फिर भी ये 12-15 हज़ार किलोमीटर और चल जाएगा, तो आगे वीडियो पे बने रहो गाइज, आप लोग को बताता हूँ। वैसे भी गाइज एक चेन पॉकेट का लाइफ होता है 25 से 30 हज़ार 35 हज़ार तक एक चेन पॉकेट का लाइफ होता है। इस ट्रिक को यूज़ करने के बाद गाइज 10-15 हज़ार किलोमीटर शायद और चल जाएगा। इससे पहले भी मैं यूज़ कर चुका हूँ ये ट्रिक, आपको बताता हूँ कैसे क्या इसका प्रॉब्लम सॉल्व कर। सबसे पहले तो गाइज मेरा चेन नॉइज़ सुना देता हूँ किस टाइप से साउंड आ रहा है। तो गाइज सबसे पहले बाइक ऑन कर लेता हूँ, गाड़ी को स्टार्ट कर लेता हूँ गाइज। तो गाइज चेन में काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ है, आवाज़ आ रहा है, काफ़ी डेंजर आवाज़ आ रहा है। तो गाइज होंडा एसपी का चेन नॉइज़ प्रॉब्लम सॉल्व करके दिखाऊंगा गाइज, देख सकते हो वीडियोस। आप लोग चेन नॉइज़ सुन ही चुके होंगे, इसको कैसे क्या सॉल्व करना, कैसे क्या करना है, आगे प्रोसेस पे बने रहे। तो गाइज एक चीज़ आप लोगों को दिखा देता हूँ, ये देख सकते हो पूरा एंडिंग हो चुका है और चेन में लास्ट और कुछ बचा नहीं है, एंडिंग हो चुका चेन का। जो जितना टाइट वगैरह होता है लास्ट तक टाइट हो चुका है ये देख सकते हो दागी इसका। तो सबसे पहले गाइज यहाँ पे एक नट है, यहाँ पे एक नट है, यहाँ पे एक नट है, यहाँ पे एक नट है। सबसे पहले चेन पॉकेट खोल लेना आपको, 10 नंबर का नट लगेगा इससे। तो गाइज चेन का कंडीशन देख सकते हो गाइज कितना लूज़ है गाइज। अब ये टाइट और नहीं होगा, जितना टाइट होना है वो हो चुका है। ये भी खोल लेना गाइज आपको, और ये नट एक खोलना है। गाइज ज़्यादा कुछ करना नहीं है। सबसे पहले तो गाइस फर्स्ट नंबर गियर लगा लेना है, इसको खोलना है गाइस। पहले ये छोटा सा जो चेन पॉकेट है गाइस, बिल्कुल इजी ट्रिक है गाइस। ये दो नट खोल लेना गाइस, काफ़ी इजी है गाइस। इसको पहले तो गाइस बाहर निकालना है, ये लॉक है इस तरह से देख सकते हो, ये लॉक बाहर निकालना है आपको। ये भी छोटा सा चेन पॉकेट निकाल लेना आपको, इसको यहाँ से निकाल लेना है। तो गाइस करना कुछ नहीं है, बस इसको गाइस ये जो है ना इधर पार्ट, इसको खाली इधर से पलट देना है बस, और कुछ नहीं करना आपको। तो गाइस इसको लगा लेना है आपको, इसे जैसे खोले हो इसी तरफ, काफ़ी इजी है गाइज। इसको टाइट कर लेना गाइज। तो गाइज सब कुछ हो चुका है, मैंने उल्टा करके लगा दिया हूँ। अब उसका चेन पॉकेट लगा लेता हूँ फटाफट। तो गाइस कंप्लीट हो चुका है, आपको चेन नॉइज़ सुनाता हूँ। अब गाइस चेन नॉइज़ चेक करो गाइस, कोई नॉइज़ नहीं है, एकदम कोई नॉइज़ नहीं है एकदम। देख सकते हैं यहाँ से कोई नॉइज़
यहाँ से भी कोई नॉइज़ नहीं गाइस, जैसे आ रहा था तब देख सकते हो गाइस, कोई नॉइज़ नहीं है, एकदम ही नॉइज़ नहीं है कोई। प्रूफ के साथ दिखाता हूँ गाइस, एकदम कोई भी नॉइज़ नहीं है चेन में। चेन नॉइज़ प्रॉब्लम सॉल्व। मेरा वीडियोस आप लोगों को अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेयर कर दो गाइस। थैंक्स फॉर वॉचिंग।